क्या कहना चाहोगे व्यूअर्स को? इनके चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा भी इन्फिनिटी गैजेट्स, उसको भी सब्सक्राइब करो। अरे यार अमन भाई एक चीज और यार, अभी लेटेस्ट एक वीडियो आया था लेमिंगटन रोड के बारे में, मैं नाम नहीं लूंगा किसका वीडियो किसके चैनल पे। नहीं देखो ऐसे नहीं करने का, क्योंकि यार व्यूअर्स हमारे ऑल ओवर इंडिया से हैं, तो उस चीज के बारे में आप क्या कहना चाहोगे? कि देखो क्योंकि उसमें पूरे लेमिंगटन रोड को मतलब कि काइंड समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ, तो यार व्यूअर्स को ना थोड़ा डाउट होता है उस चीज से, ये और मेरा काम है उस चीज को क्लैरिफाई करना देखो व्यूअर्स के लिए। तो आप क्या कहना चाहोगे उस चीज के बारे में? बेसिकली मैं इस चीज पे बोलना नहीं चाहता था, बट अब मैं बोल रहा हूँ। देखिए मैं दूसरों का नहीं बोल सकता, देखिए वो होंगे जेन्युइन की नहीं होंगे मुझे उसकी नहीं परवाह है। नहीं मैं ओवरऑल मार्केट सिनेरियो जानना चाहता हूँ। ओवरऑल मार्केट सिनेरियो कैसा है? देखिए दिस इज मार्केट में कहीं ना कहीं ऐसा कुछ ना कुछ होता ही है। बिल्कुल। यहाँ पे जो मेरा स्टोर है इन्फिनिटी गैजेट, यहाँ पे बहुत सारे क्लाइंट्स आते हैं जो कि ऑनलाइन भी ऑर्डर करते हैं, फिजिकली भी आते हैं, वाया कैसे भी आते हैं, वो यहाँ से सेटिस्फाई होके जाते हैं। बिल्कुल। देखिए हम लोग का मोटो क्या है? जेन्युइन पे काम करके देना। बिल्कुल। ठीक है, अभी वहाँ का क्या हुआ वीडियो सब देखे हैं, तो लाइक उस चीज पे मैं अगर कुछ यहाँ पे नरेट करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा। नहीं देखो मैं ये नहीं कह रहा आप उस चीज पे बोलो, मैं ये कह रहा हूँ क्योंकि उस वीडियो में ये बोला गया लेमिंगटन रोड पे ऐसा होता है। ऐसा कोई भी नहीं है, वो कुछ तो कंफ्यूजन हो गई होगी ऐसा मार्केट में। बिल्कुल देखिए 100% ऐसा नहीं बोल सकता कि 100% सही है, क्योंकि ये चीज व्यूअर्स ये तो यार पूरे इंडिया में ही होता है, पूरे वर्ल्ड में ही होता है। ये कवर अप करने की कोशिश की जा रही है, बट मैं बोल देता हूँ 100% तो सही नहीं है, बट इन्फिनिटी गैजेट्स की अगर मैं बात करूँ तो वो परफेक्ट है। आप परफेक्ट है, आग बंद करके भरोसा कर सकते हो। आपको जो भी प्रोडक्ट मिलेंगे सारे बॉक्स पैक मिलेंगे, सीड पैक मिलेंगे, विदाउट एनी कन्वर्जन। दैट्स इट। इससे ज्यादा मैं नहीं बोलूंगा। और जो भी अगर ऐसा बोल रहा है कि मुंबई की मार्केट खराब हो गई है या फिर ऐसा है या वैसा है, तो भाई मुंबई की मार्केट ही है बस। सही बात है, बिल्कुल। कहीं पे भी आप जाओगे मुंबई की मार्केट ही आप पाओगे, क्योंकि यहाँ से ये सारे प्रोडक्ट जो होते हैं वो चीप प्राइसेस में आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। बिल्कुल यार, हम लोग चीप प्राइसेस में प्रोवाइड करा रहे हैं, तो ऑल द वे ऐसा नहीं है कि आपको प्रोडक्ट जेन्युइन नहीं मिलेगा। प्रोडक्ट आपको सारे जेन्युइन मिलेगा, बट कुछ है ऐसा मार्केट में जो कि हम लोग यहाँ पे बैठे हुए, बट हम लोग उस फोटो पे नहीं चलते। बिल्कुल हम लोग अपने हिसाब से चलेंगे, अपनी एक मोनोपोली बनाएंगे, उस हिसाब से आगे हम लोग करेंगे जेन्युइन पे और कस्टमर को सर्व करेंगे हैप्पी वे में। गाइस वेलकम टू माय चैनल रॉ स्पॉट यार, और आज हम आ गए मुंबई में और इन्फिनिटी गैजेट स्टोर पे। और आज की इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलने वाला है 3060 Ti के साथ एक बिल्ड बहुत ही अच्छा, जिसमें हम 11 जनरेशन का प्रोसेसर यूज करने वाले हैं। तो बिल्ड पूरा देखना, और आपको मैं यार अमन भाई से भी मिलवाऊंगा आगे वीडियो में। तो वीडियो को शुरू करते हैं, बिल्ड देखना ध्यान से। और कंप्लीट एक बिल्ड है ना, मॉनिटर सारी चीज़ होने वाली है इसमें, तो हम डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे क्या क्या कंपोनेंट्स हम यूज करने वाले हैं इसमें। तो वीडियो में आगे मिलते हैं।
यार ये रहे हमारे अमन भाई। कैसे हो अमन भाई? बस ब्रो एकदम बढ़िया। एकदम बढ़िया। Yes. तो यार अमन भाई हमें इस बिल्ड के बारे में थोड़ा बता दो कि क्योंकि बहुत ही अच्छा बिल्ड है यार ये, क्योंकि इसमें हमने इंटेल का i7 यूज़ किया है 11 जनरेशन का, और ग्राफिक्स कार्ड इसमें अभी जो 3060 Ti यूज़ किया हमने। Yes, पूरा लेटेस्ट बिल्ड है। हाँ। लेटेस्ट मतलब एज इन सारे जो इसमें पार्ट्स लगे हुए हैं, जो कंपोनेंट्स यूज किए गए हैं वो सारे एकदम लेटेस्ट वाले हैं। हाँ जी। तो बेसिकली इसमें जो प्रोसेसर यूज किया गया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। i7 का 11700F सीरीज का प्रोसेसर है जो कि लेटेस्ट है और काफी ज्यादा ट्रेंड में भी चल रहा है। बिल्कुल, और काफी पावरफुल प्रोसेसर है बिल्कुल। तो और इसके साथ जो इन्होंने मदरबोर्ड यूज किया है वो मदरबोर्ड यूज किया है B560M सीरीज का मदरबोर्ड है। ये भी 11 जनरेशन अपडेटेड मदरबोर्ड है, काफी अच्छा मदरबोर्ड है। विद 4 रैम स्लॉट्स के साथ आता है और विद वाईफाई आता है सबसे बड़ी बात। हाँ, वाईफाई ब्लूटूथ इनबिल्ट रहता है, तो लाइक यू डोंट हैव टू यूज द डोंगल। एग्जैक्टली। इन्होंने ये मदरबोर्ड इसमें यूज किया गया है। और मदरबोर्ड के बाद जो मेन चीज होता है लाइक ग्राफिक्स तो ग्राफिक्स इन्होंने जो यूज किया है वो यूज किया है Zotac का 3060 Ti ग्राफिक कार्ड। बिल्कुल यार, काफी बढ़िया कार्ड है जो कि OC एडिशन आता है ये कार्ड, और बहुत ही ज्यादा गेमिंग में आपको बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिलने वाला है ग्राफिक। गेमिंग क्या इसमें एडिटिंग सब हो जाएगा इसमें। बहुत ही पावरफुल ग्राफिक कार्ड इन शॉर्ट में बोलूं तो। और इसमें जो SSD यूज करी गई है वो भी WD ब्लैक सीरीज की SSD यूज करी गई है जो कि 500 GB की SSD है और M.2 NVMe लेटेस्ट। बिल्कुल बिल्कुल यार। और क्या इसमें यूज किया गया बिल्ड में? यूज किया गया है वो रैम यूज करी गई है जो कि Corsair Vengeance की प्रॉपर ब्लैक हीटसिंक के साथ ये भी रैम आती है। 3200 मेगाहर्ट्ज की 8 GB की 2 स्टिक यूज करी गई है। तो टोटल 16 GB रैम है इसमें। 16 GB टोटल इसमें रैम यूज करी गई है और 500 GB की अपनी SSD है। 500 GB की SSD है। और जो इसमें कूलर यूज किया गया है, इनके साथ एक स्टॉक फैन भी आता है इंटेल के साथ, लेकिन क्लाइंट जो थे हमारे उनको एक अलग से कूलर चाहिए। ऑफ कोर्स यार वो नीडेड भी है, इतना हैवी कार्ड और प्रोसेसर है। तो इसमें जो कूलर यूज किया गया वो कूलर मास्टर की तरफ से RGB फैन वाला जो ये एयर कूलर आता है, इसमें ये यूज किया गया हाइपर 212 ARGB इसका मॉडल है। कंट्रोलेबल RGB है इसके अंदर, यू कैन कंट्रोल इट, यू कैन सिंक इट विद योर मदरबोर्ड। ओके, तो अच्छा सा कूलर है, काफी डिसेंट। हाँ मतलब जिसको प्रॉपर AIO नहीं लेने का उसके लिए तो बेस्ट ऑप्शन है। भी नहीं आता है एग्जैक्टली, से बजट में पॉकेट फ्रेंडली आता है। तो इसके साथ जो पावर सप्लाई यूज करी गई है वो डीप कूल की PM650 पावर सप्लाई यूज करी गई ओके। जो डिसेंट सी पावर सप्लाई है, 80 प्लस ब्रोंज आती है, गोल्ड सीरीज की ये पावर सप्लाई है और आपके बजट में प्रॉपर्ली ये फिट भी हो जाती है क्योंकि इन कंपैरिजन ऑफ गीगाबाइट एंड ऑल ये उससे काफी सस्ती आती है। काफी नहीं बोल सकते बट हाँ सस्ती आती है थोड़ी, और पावरफुल भी है। पावरफुल तो है ही बिल्कुल। और इसमें कैबिनेट कौन सा यूज किया हमने? जो यूज किया गया वो यूज किया गया गैलेक्स का रिवॉल्यूशन 5 कैबिनेट है। बहुत ही अच्छा कैबिनेट है। इसमें एयर फ्लो भी काफी अच्छा है, अगर मैं आपको दिखाऊं तो अगर आप देखें हाँ बिल्कुल दिखाओ यार। एयर फ्लो काफी ज्यादा अच्छा है। सामने ऐसी लुक आ रही है यार साइड से बढ़िया। फ्रंट में 3 RGB फैंस है और बैक में एक फैन है, और एयर कूलर में जो फैन आते हैं RGB वो सिंक करके लाइक बहुत ही अच्छा लग रहा है, डिसेंट सा है। नहीं काफी अच्छी लुक आ रही है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऊपर भी वेंटिलेशन इसमें दिए, वेंटिलेशन शील्ड दिए हुए हैं और सामने भी मैश है। सामने भी मैश है, तो हीटिंग का तो कोई इशू नहीं आने वाला है फ्यूचर में। बिल्कुल। यस, अगर आप जाना चाहते हो कैबिनेट में, अगर आपको बजट कैबिनेट चाहिए और अच्छा चाहिए। अच्छा अमन भाई, एक एक चीज का प्राइस तो नहीं, मैं लास्ट में आपसे बिल्ड का प्राइस पूछूंगा, बट मेरे को एक एकदम से क्वेश्चन आया है, इस कैबिनेट का प्राइस बता दो यार सिंगल ये का। जो कैबिनेट है ये देखो बढ़िया, ये जो कैबिनेट था ना एक टाइम पे 3500 से 4000 की प्राइसिंग चल रही थी अराउंड। ओके, लेकिन ये कैबिनेट बहुत ही ज्यादा सडनली डिमांड में आ गया। तो डिमांड में आने के बाद इस कैबिनेट का स्टॉक मतलब हर जगह एकदम कम होने लगा। ओके तो ओके। उसके बाद फिर क्या किया गया, इस कैबिनेट जहां पे भी लिमिटेड स्टॉक पड़े थे वहां पे फिर ये कैबिनेट 4500 के अराउंड से सेल आउट होने लगा। आप देख सकते हो हमारे पास भी स्टॉक पड़े हुए हैं हर जगह पे, रेवोल्यूशन 5, रेवोल्यूशन 1। तो बेसिकली ये कैबिनेट पहले बंडल्स में आते थे ग्राफिक कार्ड के साथ। हाँ हाँ, फिर इसकी डिमांड गैलेक्स का तो हाँ फिर इसकी डिमांड बढ़ गई। तो नहीं, एक्चुअली गैलेक्स ने शुरू किया था बंडल्स में देना। हाँ एक्चुअली गैलेक्स में बंडल में देना शुरू किया था, बट इसके डिमांड के हिसाब से अभी ये बिक रहे हैं मार्केट में गैलेक्स का। वर्थ इट है, ऐसा नहीं कि अगर 4500 का 5000 के अंदर का कैबिनेट ले रहे हो। नहीं नहीं सही है। अगर भाई अगर हम इसको कंपेयर करें ना एंटी स्पोर्ट्स के कैबिनेट से, लिटरली क्वालिटी काफी अच्छी है यार, बहुत अच्छी क्वालिटी है। यस, तो ये इनका कैबिनेट था और कैबिनेट का जो इन्होंने मॉनिटर यूज किया है, घातक मॉनिटर है, बहुत मॉनिटर है बोल सकते हैं बिल्कुल। तो ये जो मॉनिटर है 24.5 इंच इसका डेल का मॉनिटर है, डेल 25 गेमिंग मॉनिटर इसको बोलते हैं। मॉडल नेम है इसका S2522HG। तो आप देख सकते हैं NVIDIA G-Syncs भी इसमें दिए हैं, AMD फ्री IPS पैनल है इसमें। 1 ms का रिस्पांस टाइम है, 240 हर्ट्ज का डिस्प्ले है, FHD रेशियो है इसका। तो मतलब आप समझ सकते होगे तो यार गेमिंग हो या एडिटिंग हो कितनी ज्यादा बवाल मचाने बहुत वाली है। नहीं बवाल मशीन है एकदम। अगर हम बात करें अपनी मशीन की, वो भी बहुत अच्छी है, मॉनिटर की तो वो भी बहुत अच्छा है। मॉनिटर ये एडिटिंग
एडिटिंग के लिए बहुत ही ज्यादा काम में आता है। गेमिंग एडिटिंग दोनों ही अच्छी है। 90% sRGB है इसकी, तो एडिटिंग में या फिर आप अगर डिजाइन करते होगे तो इसका कलर, एक्चुअल कलर, इसका कलर एक्यूरेसी बहुत अच्छी होगी, बहुत अच्छी है इसकी। ऑल राइट। तो यार अमन भाई एक क्वेश्चन रह जाता है अभी, इस सारी चीजों का प्राइसिंग क्या आ रहा है टोटल इस बिल्ड का क्लाइंट के लिए? क्लाइंट है, क्लाइंट को हम एक्चुअल प्राइस तो इसका 1.5 लाख के अराउंड है। तो मैंने इनको जो ये दिया हुआ है पीसी 1,50,000 में दिया हुआ है। ओके, सारा सब कुछ आज की प्राइसिंग जो थी वो जेन्युइन के हिसाब से मैंने सारे प्राइसिंग इनको दिए हुए हैं। प्रॉपर आप कस्टमर्स से आप देख सकते हो, सामने ही सब असेंबल हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल। तो यार हिसाब तो आप अपने आप लगा सकते हो। अच्छा एक काम करते हैं ना, मॉनिटर की 1.5 लाख में पड़ा है क्लाइंट को ये सारा सब कुछ, मॉनिटर की प्राइसिंग बता दो। अगर मैं सिर्फ पीसी की बात करूं तो सिर्फ पीसी इनको 1,25,000 के अराउंड है। ओके, और मॉनिटर इनका 25,000 का है। तो हम समझ लेते हैं कि मॉनिटर हटा देते हैं 1,25,000 में। 1,25,000 में आपको ये पूरा बिल्ड मिल जाएगा। 1,25,000 में पूरा बिल्ड ये मॉनिटर, हाँ सारी कॉन्फ़िग जो आपने दिखाई है ये सारी चीजें मिला के 1,25,000 में ये बिल्ड रेडी हो जाएगा। ऑल राइट यार, थैंक यू सो मच यार वीडियो का पार्ट बनने के लिए। और अमन भाई क्या कहना चाहोगे व्यूअर्स को? इनके चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा भी इन्फिनिटी गैजेट्स, उसको भी सब्सक्राइब करो। ऑल राइट यार, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द वीडियो, और लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।